दुनिया भर में महामारी के बीच देश में बर्ड फ्लू के खतरे ने दस्तक दे दी है। दरअसल देश के कई राज्यों में पक्षियों में बर्ड फ्लू की पुष्टि हुई है। राजस्थान, मध्य प्रदेश के बाद हिमाचल प्रदेश और केरल में भी इसका कहर लगातार जारी है। इन राज्यों में अब तक सैकड़ों पक्षियों की मौत हो चुकी है। कोरोना वायरस महामारी के बीच राजस्थान, मध्य प्रदेश, हिमाचल प्रदेश, केरल और गुजरात में बर्ड फ्लू अब बड़ा खतरा बनता हुआ नजर आ रहा है। इन राज्यों में अब तक सैकड़ों पक्षियों की मौत हो चुकी है और इसके बाद से यहां की राज्य सरकारों ने हाई अलर्ट जारी कर दिया। एवियन इन्फ्लुएंजा वायरस के बढ़ते प्रकोप को देखते हुए केरल सरकार ने इसे आपदा घोषित कर दिया है। तो इसी के साथ तमाम जानकारी देने के लिए हमारे साथ संवाददाता राजस्थान से भवानी सिंह जुड़ गए हैं। भवानी, पहले तो कोरोना का खतरा कम हुआ नहीं था, लेकिन इसी के साथ अब बर्ड फ्लू का खतरा लगातार मंडराने लगा है। तो अगर राजस्थान की अपडेट की बात करें तो राजस्थान में किस तरह का कहर देखने को मिला है और इसी के साथ प्रशासन कितना अलर्ट है? बिल्कुल करिश्मा, मैं आपको बताना चाहूंगा, राजस्थान में बर्ड फ्लू कम से कम 12 जिलों में फैल गया है। कई दूसरी बात, जिला प्रशासन बिल्कुल अलर्ट है। और सबसे तो मुश्किल की बात तो ये है, जो व्यापारी थे, जो चिकन और मटन जो बेचते थे, उनके लिए ये आफत आ गई है। उनके रोजगार पे बैन लगा दिया गया है। ना तो वो चिकन बेच पा रहे हैं, ना अंडे बेच पा रहे हैं, क्योंकि बर्ड फ्लू का जो भी है लक्षण अपने मुर्गियों में पाया जाता है और अंडे और चिकन से ये इंसानों में फैलता है, इसलिए उन पर बैन लगा दिया गया है। सिंह, इसी को लेकर प्रशासन के द्वारा कितना अलर्ट जारी कर दिया गया और लोग कितने जागरूक हो रहे हैं? देखिए, लोग तो जागरूक है। लोग तो बिल्कुल कोरोना को लेकर भी पहले भी जागरूक थे और इसको तो लेकर और भी जागरूक हो गए हैं। वो तो बिल्कुल ही कह रहे हैं कि बर्ड फ्लू, और वो जैसे कौवे हैं तो लोग तो अपने छतों पर भी बैठने नहीं दे रहे हैं कि कहीं बर्ड फ्लू हमें नहीं हो जाए। और बिल्कुल 12 जिलों में तो बिल्कुल हाई अलर्ट कर दिया है। और रही भी उसकी बात, अपनी दूसरी बात कि यहाँ से इसका दूसरे राज्यों में भी ये कहर देखा जा रहा है और राजस्थान अपने प्रशासन तो बिल्कुल एकदम अलर्ट हो गया है बर्ड फ्लू को लेकर। भवानी सिंह, इसी के साथ ये भी बता दें कि जिस तरह से चिड़ियाघर की अगर बात करें तो चिड़ियाघर के जानवरों को कितना अलग रखा गया है? देखिए, चिड़ियाघरों की बात करें तो बिल्कुल प्रशासन ने ऐसे अपने चिड़ियाघरों में देखा जा रहा है कि कोई ऐसा लक्षण वाला अपने पक्षी नहीं है। अगर उस पर बिल्कुल वन विभाग और ये पशुपालन विभाग के जो होते हैं डॉक्टर, वो बिल्कुल देख रहे हैं और ऐसा बिना लक्षण वाले को एकदम अलग रखा है। और ऐसा लक्षण वाला तो पक्षी वहाँ पे मौजूद ही नहीं है और बिल्कुल इनको उनके बढ़ाने के लिए उनको पानी में दवाइयाँ मिला के पिलाई जा रही है। बहुत बहुत शुक्रिया भवानी सिंह तमाम जानकारी देने के लिए। देश दुनिया की खबरों के लिए ANB न्यूज को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।